वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू आवर नबिया किचन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबके खानों में, आपके रिस्क में बरकत दे, आमीन सुम आमीन। आज आपके साथ जो मैं रेसिपी शेयर करूंगी वो एक रेमेडी की है और बहुत ज़बरदस्त जो है ये रेमेडी है। आजकल जैसे कि विंटर है, बच्चे बड़े सब बीमार हो रहे हैं, खांसी नज़ला ज़ुकाम सबको ये आम है सर्दियों में। तो उसके लिए एक ज़बरदस्त आज हम कावा बनाएंगे। तो 3 कप मैंने पानी ले लिया, फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया हुआ है। तो इसके अंदर अब हम जो चीज़ डालेंगे, सबसे पहले हम डालेंगे इसके अंदर मुलट्ठी। तो इसको मैंने वॉश कर लिया, पहले तोड़ लिया था और वॉश कर लिया हुआ है। ये एक स्टिक की तरह से होती है और ये पंसारी से, हकीम से बड़ी आसानी से मिल जाती है और ये बहुत ज़्यादा महंगी भी नहीं होती। 20-30 रुपए में आपको बहुत ज़्यादा मुलट्ठी मिल जाती है। तो ये खांसी के लिए सबसे बेस्ट चीज़ है। आप अक्सर देखते होंगे जो कफ सिरप भी आते हैं तो उनके अंदर जो है अक्सर कफ सिरप के अंदर भी मुलट्ठी का इस्तेमाल किया होता है और इसका टेस्ट भी जो है ना हल्का सा मीठा होता है। तो ये सबसे पहले मैं इसके अंदर मुलट्ठी डाल दूंगी। तो आपने वॉश करके डालना है, इसके ऊपर बहुत मिट्टी होती है। उसके बाद इसमें जाएगा अदरक। तो ये थोड़ा सा मैंने अदरक लिया है, 1 इंच का टुकड़ा लिया, तो इसको 2 हिस्सों में मैंने कर लिया है। ये डाल देंगे। तो ये भी बहुत अच्छा होता है नज़ला ज़ुकाम के लिए। ये मैं अब इसके अंदर डाल दूंगी लौंग। तो 4 से 5 मैंने लौंगे लिए हैं, ये भी डाल देंगे। 3 मैंने छोटी इलायची ली है, हरी इलायची या छोटी इलायची, और उसका मुंह मैंने खोल लिया हुआ आगे से ताकि इसका फ्लेवर अच्छे से इसके अंदर आ जाए। तो ये पीने में टेस्ट में भी बहुत मज़े का होता है। और एक मैंने स्टिक जो है दालचीनी की ली है। तो अब हमने इसको अच्छे से पका लेना है और इतना हमने पकाना है कि ये 2 कप रह जाए। 3 कप ये टोटल पानी है, लेकिन हमने इसको 7 से 8 मिनट तक पका लेना है और तब तक पकाना है ये अच्छे से पक जाए और तकरीबन ये 2 कप हमारे पास कावा बच जाए। तो कावे को पकते हुए 7 से 8 मिनट हो चुके हैं, तकरीबन ये 2 कप रह गए हैं। आप इसका कलर देखें, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं डली है, ये खुद ही इसका जो है मुलट्ठी का और जो हमने इसमें गरम मसाले डाले थे उसका कलर निकला है। तो आपने इसको इतना ही पका लेना है। ये बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है चेस्ट इन्फेक्शन के लिए, नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए। एक ही दफ़ा के पीने से देखिएगा आपको इससे कितना फ़ायदा होता है। और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताया करें कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। तो मैं अब आपको कप में भी निकाल के दिखा देती हूँ। तो ये मैं कप में निकाल लूंगी। तो अगर आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दुआओं में याद रखिएगा। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।